जाते हैं। गाड़ी संख्या 02618 निजामुद्दीन से एर्नाकुलम जाने वाली मंगला स्पेशल गाड़ी थोड़ी समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ रही है। प्रयाणिकर गमनಕ್ಕೆ ಗಾಡಿ ಸಂಖ್ಯೆ 02618 ನಿಜಾಮುದ್ದೀನ್ನಿಂದ ಎರ್ನಾಕುಲಂ ಚಲಿಸುವ ಮಂಗಲ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಗಾಡಿಯು ಇನ್ನು ಕೆಲವೇ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ಸಂಖ್ಯೆ 1ರಲ್ಲಿ ಆಗಮಿಸಲಿದೆ. Passenger river guiding please train number 02618 running from Nizamuddin to Ernakulam. Mangala station is running on platform number 1. यात्री कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 02618 निजामुद्दीन से एर्नाकुलम जाने वाली मंगला स्पेशल गाड़ी थोड़ी समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ रही है।